या बातमीचे प्रायोजक आहेत पटेल कार डेकोर्स अँड ॲक्सेसरीज यांच्याकडे कारचे सर्व प्रकारांचे ॲक्सेसरीज होलसेल दरात मिळून जाईल यांचा जा पत्ता सात रस्ता चौक सिरॉक्स चायनीज जवळ सोलापूर नियर अबाउट बाशा पेट बेगम पेट शनिवार पेट राहुल गांधी नगर शाहपुर छाल सिद्धेश्वर पेट यहाँ के सभी लोगों से आ, मैं जुड़ चुका हूँ तो मुझे लगता है कि ये इलेक्शन मेरे लिए बहुत आसान हो प्रभाग क्रमांक चौदह में तो पब्लिक अभी होशियार हो चुकी है जात के नाम पर वोट मांगने से अच्छा काम के नाम पर वोट मांगो तो पब्लिक का भी उसको सपोर्ट मिलता नमस्कार मी कबीर शेख आणि आपण पाहत आहात इंडियन टाइम्स न्यूज सध्या सोलापूर शहरामध्ये स्थानिक स्वराज्य संस्थांच्या निवडणूक लवकरच होणार आहेत महानगरपालिकेकडे सर्वांचे लक्ष लागलेले आहेत अशातच चा प्रभाग क्रमांक चौदा हे खूप विषय खूप चर्चेचा विषय ठरत आहे सध्या तर प्रभाग क्रमांक चौदा मधून शोहेब महागामी हे देखील इच्छुक आहेत महानगरपालिकेसाठी काँग्रेसकडून यांनी देखील उमेदवारी फॉर्म देखील भरलेला आहे तर आपण यांना विचारूयात की येणाऱ्या महानगरपालिकेमध्ये यांचा काय विजन असणार आहे कशा पद्धतीचं काम यांनी करणार आहेत तर साहेब इंडियन टाइम्स न्यूज मध्ये आपलं पहिल्यांदा स्वागत समिती नमस्कार इंडियन टाइम्स इंडियन टाइम्स यांचा मी आभार आहे ज्यांनी इथे येऊन माझी मुलाखत घेत आहे सर एकंदरीत सध्या महानगरपालिकेचा हे जे इलेक्शन आहे निवडणूक हे खूप चर्चेचा विषय ठरत आहे प्रभाक्रमक क्रमांक मध्ये अनेक नेते इच्छुक आहेत काँग्रेसकडून म्हणा किंवा राजकीय पक्ष देखील इच्छुक आहेत तर आपण कसं बघता येईल जसं लास्ट दोन हजार उन्नीस चे फेर मागा मी संपर्क कार्यालय के माध्यम से जो मुस्लिम बच्चा पेट मे मे मेरे कार्यालय का ऑफिस डाला हूँ वहां से आ, सभी महिलाओं के या तो जेंट्स के वाटर मीटर गटर हो जो भी कॉर्पोरेशन के रिलेटेड जो समस्या हो मैं मेरे आगामी संपर्क कार्यालय के तरफ से उसको सॉर्ट आउट किया हूँ जैसा शासकीय मदद न मिलने के बाद मैंने आ, खुद के पैसे से ड्रेनेज नल सिस्टम जिसकी भी जो भी अड़चन हो शादी हो हॉस्पिटल के माध्यम से हो मतदान कार्ड के माध्यम से हो लड़की बहन के माध्यम से हो ई के वाई सी हो पांच लाख का बीमा आयुष्मान कार्ड हो ये मध्यम से हर फैमिली के साथ मेरा एक रिश्ता जुड़ा हुआ है तो नियर अबाउट भाषापेट बेगमपेट शनिवार राहुल नगर शाहपुर चाल सिद्धेश्वर पेट यहाँ के सभी लोगों से मैं जुड़ चुका हूँ तो मुझे लगता है कि ये इलेक्शन मेरे लिए बहुत आसान हो आ, आप इलेक्शन जो है खूब सोपा है परंतु अपने तिकट भेटेल का कारण कांग्रेस कड़ी अनेक उम्मीदवार इच्छुक है कांग्रेस पार्टी अला को आदरणीय खासदार प्रणी शिंदे को मैंने काम करके बताया है काम की बुनियाद पर मैं वो टिकट मांगूंगा और आ, मुझे मेरे नेता से या तो शहर अध्यक्ष चेतन भाव नरो हमारे प्रभाग क्रमांक चौदह के प्रभारी सुबेर भाई कुरेशी इनसे उम्मीद है एक भरोसा है कि मुझे हंड्रेड परसेंट डेफिनेटली वो टिकट देंगे विधानसभा मध्य दे, प्रभाग क्रमांक चौदह माना क्यों मध्य है याकडे म्हणजे एम या आय एम जास्त लक्ष होता एम आय एम एम आय एम लास्त मतदान इथून झालेलं आहे तर आपल्याला असं वाटतंय का म्हणजे काँग्रेसला जास्तीत जास्त लोक प्रेम करणार की एम आय एम चे पण नगरसेवक निवडणुकीच्या मैदानात जसा की था था। आप देखते आपले जो देश आहे देश मे तीन के तरीशन्स होते एक होता खासदार का लोकसभा का जिसको हम देश का प्राईम मिनिस्टर चुनते दुसरा होता स्टेट वाइज जैसा कि जिसको हम मुख्यमंत्री चुनते लेकिन जो कारपोरेशन का इलेक्शन रहता हम महापुर के लिए इलेक्शन नहीं होता ये कोई भी बंदे का चेहरा देख के उसका काम देख के उसके काम की बुनियाद पर उसकी कैपेसिटी पर यह कॉरपोरेशन का इलेक्शन होता है और मुझे लगता है कि एम आई एम का या तो फिर कोई भी पार्टी का प्रभाव नहीं पड़ेगा जो आदमी काम करता है चाहे वो कोई भी पार्टी का हो एम का हो कांग्रेस का हो बीजेपी का हो कोई भी पार्टी का कैंडिडेट हो काम करने वाले को लोग पसंद करते मुस्लिम संख्या खूब जास्त है तो न ऐसा मुझे नहीं लगता क्योंकि जैसा 2017 में इलेक्शन हुआ उसके बाद आठ साल के ड्यूरेशन गैप हुआ आठ साल में दो हर इलेक्शन में पब्लिक को एक चेंज चाहिए होता है जैसा 2017 में यहाँ पर एम का दबदबा रहा तो लोगों को चेंज करके देखना था कि ये लोग जो बड़े बड़े बातें किए इलेक्शन में कि हम आ, हर महीना कॉन्फ्रेंस रखेंगे हर पंद्रह दिन को मीटिंग्स रखेंगे वाटर मीटर कटेर की समस्या सॉल्व करेंगे हैदराबाद से हम लोग हर महीना आएंगे और यहाँ का राब्ता लेंगे मुझे तो ऐसा लगा नहीं किधर भी प्रभाग क्रमांक चौदह में तो पब्लिक अभी होशियार हो चुकी है जात के नाम पर वोट मांगने से अच्छा काम के नाम पर वोट मांगो तो पब्लिक का भी उसको सपोर्ट मिलता है आपण एवढं म्हणजे सामाजिक काम केलेलं आहे एवढं म्हणजे पत, चांगल्या पद्धतीचे जे लाडकी म्हणजे जे मोहिम सर्व्हिस सेंटरच्या माध्यमातून आपण जे काही केलेलं आहे तर तुम्हाला असं वाटतं की जे लोकांचं तुम्ही काम केलेलं आहे ते लोक तुमच्या पाठीशी मागेनेटली जितने महिला है जो मेरे ऑफिस पर आती राहतीय लाडकी बहीण का हो वॉटर का हो मीटर का हो गटर का हो या फिर जो भी इतर गरीबो की शादी हो किसी हॉस्पिटल का माध्यम से हो मैं आज तक मेरे ऑफिस में पिछले नौ साल से पिछले छह साल से मेरे ऑफिस अलहमदुल्ला बंद नहीं है कोई भी मेरे ऑफिस में आया तो कितना छोटा से छोटा काम रहने दो या बड़े से बड़ा प्रॉब्लम रहने दो मैंने किसी को खाली हाथ नहीं भेजा है ये मुझे अल्लाह की मदद है इसके पीछे और सही नीयत से वो बोलते हैं इन नामिल नहीं जिसके साथ सही नीयत तो होती है अल्लाह भी उसको मदद करता है दोस्त अहबाब है, है चाहने वाले है जो हर तरीके से मुझे सपोर्ट करते है अभी मेरा स्टाफ देखेंगे आप जितनी भी भीड़ रहने दो तो, रश रहने दो तो, हर एक को आ, रिस्पेक्ट से बुलाते हैं बिठाते हैं उनकी समस्या उनके प्रॉब्लम सुनते हैं फिर मुझे बताते हैं तो कोणसे से अगर शासकीय अगर वो काम होता है तो तो हम उससे करते या फिर नाही फिर फिर से हम काम करते लेकिन किसी को किती कोर्जीयात भेटेन आपल्याला असं वाटतं का साहेब की आपण ज्या म्हणजे फॉर्म भरलेला आहात तर आपल्या सोबत पण अनेक इच्छुक जे आहेत ते फॉर्म भरलेले होते तर तुम्हाला असं वाटतं का की त्यामध्ये आपल्याला म्हणजे तिकीट भेटेलच होत हा तक मुझे लगता कारण आपण खूप वर्षापासून काँग्रेसचा काम करत आलेलं आहे तर तुम्हाला नाही भेटेल का म्हणजे टक्के विश्वास हो, आहे आदरणीय खासदार प्रनिती किंवा चेतन नरोटेवर कुरेशी यांच्यावर यांना मी सगळ्यांना काम करून दाखवलेलं आहे आणि मी फक्त कामामुळे काम केल्यामुळे मी मला तिकीट भेटेल मला याची खात्री आहे मी प्रसार माध्यमातून किंवा माझ्या चॅनलच्या माध्यमातून मी तुमच्या

कैसे पद्धत का मतलब आप काम करेंगे क्या विजन आपका रहेगा सर मेरे तीन वादे हैं अगर मैं जीत के आता हूँ ना करे ऐसा के मैं हार भी जाता हूं, तो मैं तीन मेरे के तीन मेरे प्रभाग क्रमांक के वादे बताना चाहता हूँ पहला तो ये जो संपर्क कार्यालय ये कभी बंद नहीं रहेगा आपको जो भी सुविधा यहाँ से मिल रही है वो बिल्कुल मुफ्त में मिलेगी और दूसरा मेरा एक ड्रीम है जो जिसके वजह से मुझे इलेक्शन को रुकना पड़ रहा क्योंकि सिस्टम का अगर जब तक आप हिस्सा नहीं होते हैं तब तक आ, कोई भी शासकीय मदद आप नहीं ला सकते मेरी सभी इज्जतदार माँ और बहनों से बहनों के लिए एक मेटर्निटी हॉस्पिटल एक डिलीवरी का हॉस्पिटल मुझे बनाना है और इन मैं चाहे आऊ या चाहे ना आऊ में वो डेफिनेटली बना के रहूंगा और तीसरा जो मेरा वायदा है जो भी प्रभाग क्रमांक चौदह के स्टूडेंट्स है जो आ, जिसकी माली हालत ठीक नहीं है जिसके पेरेंट्स की और जो पढ़ने में होशियार है मैं उनका एजुकेशन का पूरा खर्च उठाने की कोशिश करूंगा ये तीन वादे है मेरे। तो प्रचार काम कर रहा था हम लोग जो हमारी टीम है वो सब लोग होम टू होम जाएंगे मुझे करना आता नहीं मैं सभी मेरी घर लोगों के प्रभाग के लोगों के घरों तक जाऊंगा उनको मैंने जो काम किया वो बताऊंगा उसकी बुनियाद पर मैं प्रचार प्रसार करूंगा ने अपने लाइट नहीं भेट तर आपण अपक्ष म्हणून लढतील का नाही निगेटिव सोच के चलने वाला बंदा नाही हो मेरा एक आलं नाही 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 बिलकुल नाही देखो जो चीज होने वाली नहीं उसके बारे में बात करिये क्या फायदा मुझे आ, मेरे काम पर विश्वास आहे की हंड्रेड पर्सेंट तिकीटवली चालेल सर आपण आपल्या चॅनेल ला टाइम दिला खूप खूप धन्यवाद आपला तर हे होते शोएब माघमी साहेब यांनी स्पष्टीकरण किंवा आपला काय काय विजन हे आपला चांगल्या पद्धतीने दिलेला आहेत तर येणाऱ्या महानगरपालिकेमध्ये यांचं काय काम असणार आहे काय रोल यांचा असणार आहे हे आपण बघूयात इंडियन टाइम्स न्यूज साठी मी कबीर शेख जहीन